Hello guys, happy new year. Welcome back to another video. What I ordered versus what I got from Meesho. ये मैंने फ्री साइज़ में मम्मा के लिए चिकन करी कुर्ता मंगवाई थी और ये मटेरियल इसका रियॉन था। काफ़ी अच्छा था, मतलब मशीन का चिकन करी वर्क था, लेकिन बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। इसके बॉर्डर में भी बहुत अच्छे मतलब इसका चौड़ा पूरा मतलब इसका किया गया था और वहाँ मतलब 3/4 के स्लीव्स थे और काफ़ी अच्छा था। मुझे बहुत अच्छा लगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल गाइस। लाइक शेयर एंड कमेंट याद रखाई गया तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। और पजामा में भी मतलब पूरा वर्क किया हुआ था, आधे मतलब काम किया हुआ था पजामा में। और साइज़ इसका साइज़ 6XL था। बाय बाय।